हेलो एंड वेलकम टू गेम चेंजर्स। बैन पाकिस्तान। ये मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि एशिया कप में भारत बनाम पाकिस्तान कल दूसरा मुकाबला खेला गया। आपने ये मैच देखा या नहीं, लेकिन आपने इस मैच की वायरल क्लिप जरूर देखी होंगी। और पाकिस्तान ने अपना वही रंग दिखाया, वही रंग खराब क्रिकेट खेलने का, वही रंग भारत से लगातार हारने का, और वही रंग चीप टैक्टिक्स यूज करने का। लेकिन क्या इन चीप टैक्टिक्स पर आईसीसी को कोई एक्शन लेना चाहिए? इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं साहिबजादा फरहान की। कल उन्होंने हाफ सेंचुरी मारी और उस हाफ सेंचुरी के बाद एक सेलिब्रेशन करी, लेकिन उस सेलिब्रेशन से दिक्कत नहीं है, दिक्कत है उस सेलिब्रेशन के कंटेक्स्ट से। आप बताना क्या चाहते हैं? इसी मुकाबले में वो सेलिब्रेशन क्यों? इसी मुकाबले में इसी हाफ सेंचुरी के बाद ऐसी सेलिब्रेशन क्यों? आप कंटेक्स्ट, आप मैसेज क्या देना चाहते हैं? और वो सेलिब्रेशन की अगर आपको फोटो दिखाएंगे तो वहां पर उन्होंने जो वर्चुअल बंदूक बनाई है उसका फेस आपको पता नहीं लगेगा। उन्होंने शायद बैट ही उल्टा पकड़ा हुआ है, आपको ये पता नहीं लगेगा कि गोलियां किस साइड निकलेगी। ये उनकी सेलिब्रेशन थी जो कि बहुत वायरल गई है, और इस पर कई लोग कह रहे हैं कि इस सेलिब्रेशन पर कहीं ना कहीं इस खिलाड़ी पर आईसीसी को एक्शन लेना ही चाहिए। और वहीं बात कर लेते हैं 6-0 की। हारिस श्रॉफ 6-0 लगातार एक्शंस में अपने दिखाते रहते हैं, बोलते रहते हैं। पाकिस्तान टीम जब प्रैक्टिस कर रही थी, एक फ्रेंडली फुटबॉल मैच खेल रही थी, वहां पर 6-0 हारिस श्रॉफ इशारा कर रहे थे। क्यों कर रहे थे? क्योंकि वहां पे इंडियंस मौजूद थे, इंडियन मीडिया मौजूद थी, और पाकिस्तान मीडिया ने भी वो न्यूज कवर करी। लेकिन अब उन्हें कुछ कवर करना चाहिए, तो वो है 7-0। इट इज नो मोर 6-0। अब ये 7-0 की स्कोर लाइन हो चुकी है। पिछले 8 मुकाबले में 7-0 से भारत आगे है। अहमदाबाद, कोलंबो, मैनचेस्टर और दुबई, इन सब जगहों की धूल मिला के चटवाई है पाकिस्तान टीम को भारतीय टीम ने। वहीं बात कर लेते हैं हारिस श्रॉफ के बाउंड्री पर जो एक्शंस उन्होंने करे हैं उन पर। बाउंड्री पर हारिस श्रॉफ ने ये एक्शंस और ये ड्रामेबाजी करी। अगर वो सर्कस में ये सब करते तो शायद अपने करियर में ज्यादा सक्सेसफुल हो जाते। वहां पर वो कान वाला इशारा वो कर रहे थे जब विराट कोहली का नाम जो है वहां पर ऑडियंस चैंट कर रही थी, और उन्हें सुनाई भी नहीं देगा, क्योंकि जब से विराट कोहली ने वो छक्का मारा है शायद उन्हें वो बैट की आवाज ही सुनाई देगी, उन्हें वो चैंट्स नहीं सुनाई देंगे। लेकिन क्या आईसीसी को इन खिलाड़ियों पर कुछ एक्शंस, इन एक्शंस जो ऑन फील्ड वहां पर खिलाड़ियों ने एक्शंस करें, ये पॉलिटिकल चीजें तो आप लाई ही हो फील्ड पे, लेकिन क्या ये सब अलाउड होना चाहिए? आईसीसी को क्या इस पर एक्शन लेना चाहिए? क्योंकि अगर नहीं लेंगे इससे तो ऐसा लगेगा कि आप आने वाले मैचेस में कुछ भी एक्शंस कर सकते हैं, कुछ भी सेलिब्रेशंस कर सकते हैं, बीट पॉलिटिक्स, बीट एनी अदर फील्ड। कहीं ना कहीं आईसीसी को इस पर एक्शन जो है लेना चाहिए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को कुछ दिन पहले आईसीसी ने उनकी जगह वहां पर दिखाई थी जब एंडी पाइक्रॉफ्ट को खींचने की कोशिश कर रहे थे, मैच रेफरी पर इल्जाम डाल रहे थे, तो आईसीसी ने बताया आप कहां स्टैंड करते हो, उनकी बिल्कुल भी नहीं सुनी। इनफैक्ट इस मुकाबले में भी वही मैच रेफरी थे। आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।